अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हिकमत यार। आप देख रहे हैं फायर आर्म्स एक्सपर्ट एडवाइस चैनल। दोस्तों, ये चैनल 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए नहीं है। 18 साल से कम उम्र के बच्चे इस वीडियो को स्किप कर दें। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो इंतहाई अहम है। अगर आप ग्लास के यूज़र हैं तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। ज़रूर एंड तक देखें। और दोस्तों, ग्लाक यूज़र के लिए सबसे बड़ा मसला क्या है? सबसे बड़ा मसला ये है कि ग्लाक वाला जो भी यूज़र होगा, जो ओरिजिनल ग्लाक, इंपोर्टेड ग्लाक इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि पाक मेड या रेप्लिका ग्लाक इस्तेमाल करते हैं, तो उनके लिए ये टेंशन होता है सबसे ज़्यादा कि ग्लाक मिस करता है। अक्सर लोग उनको बोलते हैं कि ग्लाक मिस करता है, ग्लाक मिसिंग करता है। तो इस वीडियो में उसके पीछे वजह क्या है, और उसके पीछे जो है ना, उसका हल क्या है, उस पे बात करेंगे। पिस्टल ग्लाक का मेरे पास मौजूद है। वीडियो लाजमी एंड तक देखना। अभी हम आपको बाकायदा दिखाएंगे और सिखाएंगे कि किस वजह से मिसिंग करता है और हल कैसे करना है। तो चलिए दोस्तों, पिस्टल की तरफ चलते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाते हैं। तो दोस्तों, ये मेरा अपना ग्लाक पिस्टल है, रेप्लिका है। तो चलिए, ये इसमें पिस्टल पड़ा है। अच्छा जो है ना, पिस्टल है, इसको ज़रा साइड पे कर लेते हैं। इसका मैगजीन है दूसरा और रिलोडर वगैरह इसमें पड़ा था। तो दोस्तों, सबसे पहले पिस्टल को कैरी करने से पहले जो है ना, मैगजीन रिमूव किया करें। और चैम्बर जो है उसको लाजमी देख लिया करें, ताकि उसमें कोई बुलेट ना हो। ये काफ़ी हादसे का जो है ना बाइस बनता है। फिर सेफ डायरेक्शन में एक बार फायर करें। अब ये पता चल चुका है कि ये पिस्टल जो है ये एम्प्टी है। तो दोस्तों, मिसिंग का जो वजह है, सबसे बड़ी वजह जो होती है वो फायरिंग पिन की होती है। तो इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे कि इसका फायरिंग पिन कैसे निकाला जाए और चेक किया जाए कि ये जो है ख़राब है या ठीक है। और इसकी सफाई बहुत ज़रूरी होती है। असल में मसला ये बन जाता है कि हम इसकी क्लीनिंग करते नहीं हैं। अगर दुकानदार हजरात के पास जाते हैं तो वो हमें कहते हैं कि इस एरिया को आपने कभी भी नहीं छेड़ना, जबकि हकीकत इसके बरअक्स है। इसको हमेशा जो है ना, हर फायरिंग के बाद तो नहीं, लेकिन कम से कम 2 महीने बाद लाज़मी इसको खोलना चाहिए और इसकी क्लीनिंग करनी चाहिए, क्योंकि इसके अंदर पतले से जो है ना स्प्रिंग होते हैं और कुछ प्लंजर्स वगैरह होते हैं, जिसकी वजह से ये जो है ना फिर इसका अलाइनमेंट ख़राब हो जाता है और स्प्रिंग का प्रेशर जो है। इसका फायरिंग का तरीका ये है, इसका कोई हैमर नहीं होता। इसके अंदर जो स्प्रिंग है वो यहाँ पे जो है ना फँस जाता है और फायरिंग पिन को जो है वो झटके से जो है ना ले जाता है। जब ये रिलीज़ हो जाता है तब ये फायर करता है, प्राइमर पर हिट करता है, उसके बाद जो है ना फायर होता है। तो दोस्तों, वीडियो को लंबा नहीं करते, वीडियो काफ़ी बात लंबी हो जाएगी। सबसे पहले जो है इसका तरीका बहुत आसान है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस साइड और इस साइड पे छोटे-छोटे से पिन है। बोल्ट को जो है ना, स्लाइडर को थोड़ा-सा पीछे करेंगे और 2 उँगलियों के ज़रिए इसको नीचे करेंगे तो ये जो है खुद ब खुद खुल जाता है। ये देख सकते हैं लोअर, ये लोअर का इसमें कोई काम नहीं है, बस लोअर को साइड पे कर देना। ये जो स्प्रिंग है ये भी आप लोगों ने चेक करना है। फायरिंग में जो है ना मिसिंग का सबब ये भी बन सकता है। ये अगर ज़्यादा नरम हो तब भी पिस्टल मिसिंग करता है, अगर बहुत ज़्यादा हार्ड हो फिर भी जो है ना जैम का ख़तरा बढ़ जाता है। तो दोस्तों, ये भी देखना चाहिए, बिल्कुल सीधा होना चाहिए, टेढ़ा-वेढ़ा नहीं होना चाहिए। उसके बाद जो है ना आपका बैरल है, बैरल को भी साइड पे कर लेते हैं दोस्तों। उसके बाद आपने फायरिंग पिन जो है, यहाँ पे चेन लाइनर होता है, ये सेफ्टी प्लेंजर है और ये जो है ये फायरिंग पिन है। तो दोस्तों, इसको खोल के अंदर से मैंने अभी तकरीबन कुछ दिन पहले ही इसकी क्लीनिंग की थी, लेकिन आपको सिखाने के लिए वीडियो बना रहा हूँ। छोटा-सा आपने पेचकश ले लेना है, कोई भी स्क्रू ड्राइवर जो भी चीज़ है आपने छोटी-सी ले लेनी है, पतली-सी। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ नीचे एक काला-सा रबड़ लगा होता है। इसको आपने इस तरह नीचे की तरफ दबा देना है और उसके बाद जो है दोस्तों, इस पे उँगली रख के इस तरह थोड़ा-सा आगे करेंगे तो ये जो है इसका सब कुछ खुल आएगा। फिर इस चीज़ को आपने साइड पे कर लेना है। उसके बाद दोस्तों, इसको आपने आराम-आराम से इस तरह से बाहर निकाल लेना है। दोस्तों, इसमें कोई भी इस तरह नहीं है कि ना समझने वाली बात है या कोई मुश्किल बात है। उसके बाद दोस्तों, इस पिन की सही मज़दार आपने, ये बिल्कुल काला होगा जब आप इसको खोलेंगे, बिल्कुल जो है ना ख़राब होगा। इसकी सफाई कर लेनी है और स्प्रिंग की भी। इस रबड़ को भी आप निकाल सकते हैं। इस स्प्रिंग को भी आप अगर यहाँ पे रख देंगे इस तरह, और ये स्प्रिंग जो है इसको अगर आप इस तरह से रख लेते हैं तो इसको जब ज़ोर देंगे इस तरह नीचे स्प्रिंग को, तो इसके ये काले-काले रबड़ उतर जाएँगे और ये स्प्रिंग जो है ये कुछ इस तरीके से निकल आएगा।
तो दोस्तों इसको फिर आप फुल डिसअसेंबल भी कर सकते हैं, लेकिन ये कभी-कभी कुछ लोगों के लिए मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों इस पिन की अच्छी तरह सफाई किया करें। ये अगर यहाँ से थोड़ा-सा भी खराब हो जाता है तो आपका पिस्टल जो है वो मिसिंग करता है। तो दोस्तों अब इसको जब आप WD-40 स्प्रे से अच्छी तरह से स्प्रिंग और इन छोटे-छोटे रबर्स वगैरह सब कुछ साफ कर लेंगे, इस स्प्रिंग को आपने चेक करना है। अगर ये लूज़ या ख़त्म है या ज़ंगा हुआ है, तो छोटी-सी बात है, आपने सिर्फ़ जो है ना गन स्मिथ के पास चले जाना है और उसको ये स्प्रिंग दिखा देना है। उसके पास सिर्फ़ ये स्प्रिंग लेके जाएँ जो ज़ंगा हुआ हो, उसको बोलो कि मुझे ये स्प्रिंग दे दो। वो स्प्रिंग आपने ले लेना है। फिर उसके बाद जो है ना, आपने सिंपल से ये देख सकते हैं आप इस तरीके से। सबसे पहले इस रबड़ में जो है ना फायरिंग पिन को डाल लेना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों ये जो स्लाइडर है जहाँ से हमने पिन निकाला था उसको उल्टे तरफ, यहाँ से इस तरह ये डाल लेना है ये काला रबड़, और ये जो फायरिंग पिन है ये यहाँ पे फँस जाएगा। उसके बाद जो है ना दोस्तों, आपने सिंपल से ये डाल लेना है स्प्रिंग। स्प्रिंग डालने के बाद ये थोड़ा-सा मुश्किल होता है दोस्तों के लिए, ज़लील करने वाली बात होती है कि ये जो रबड़ है काला-सा, इसको आराम से फिर इस तरह पहले एक साइड से डाल लेंगे। ये देख लें, यहाँ पे ये जो फायरिंग पिन है, इसके साथ खुद ब खुद जो है वो अटक जाता है। उसके बाद आपने दोस्तों इस साइड वाले रबड़ को भी आराम से डाल लेना है इस तरह। तो दोस्तों जब आप ये रबड़ कंप्लीट तरीके से डाल लेंगे, उसके बाद स्प्रिंग को छोड़ देंगे, तो आपका फायरिंग पिन वापस से जो है ना असेंबल हो जाता है। इसकी अच्छी तरीके से सफाई करके उसके बाद दोस्तों प्लेंजर वगैरह भी निकाल सकते हैं इजेक्टर, लेकिन उस उनका कोई काम नहीं होता, वो इतने जल्दी ख़राब नहीं होते। सबसे ज़्यादा जो है ना ये चीज़ जो है इसकी सफाई ज़रूरी होती है। फायरिंग के दौरान ये टूट भी सकती है, और ये जो है ना टाइम टू टाइम इसकी क्लीनिंग बहुत ज़रूरी होती है। दोस्तों उसके बाद आपने सिंपल तरीके से इस तरह से ये जो पिन का ये लंबा वाला हिस्सा है इसको ऊपर की तरफ रख के इस तरह सिंपल से डाल लेंगे अंदर। उसके बाद दोस्तों जब ये अंदर आ जाएगा बिल्कुल, उसके बाद आपने पेचकश के ज़रिए यहाँ पे जो है ना दोस्तों ये जो जगह है इसको थोड़ा-सा नीचे दबा लेना है। मैं आप लोगों को सिखाता हूँ। सबसे पहले ये जो है ना ये रबड़, इसको इस तरह से अंदर कर लेंगे थोड़ा-सा, ये अंदर नहीं जाएगा क्योंकि ये रबड़ जो है ये बाहर की तरफ निकला हुआ है। फिर उसके बाद आपने पेचकश या किसी चीज़ के ज़रिए इस रबड़ को इस तरह से ज़ोर दे देना है, तो ये आगे चला जाएगा। थोड़ा-सा आगे करके फिर इसको छोड़ देना है ताकि ये इसके साथ पकड़ा जाए। फिर उसके बाद जो है ना दोस्तों, ये जो छोटा-सा आपको नज़र आ रहा है, ये इस चीज़ का स्प्रिंग है, इजेक्टर का जो है एक्सट्रैक्टर का पिन है। तो दोस्तों इसको आपने दबा देना है। उसके बाद आपने जो है ना इस चीज़ को आगे की तरफ पुश कर लेना है। ये आप देख सकते हैं ये वैसे का वैसे जो है लग गया है। फिर आपने ये फायरिंग पिन को चेक करना है। ये बिल्कुल सही लग चुका है। ये प्लेंजर को भी आपने चेक करना है ताकि ये दबे। तो दोस्तों ये सब कुछ आराम से लग चुका है। उसके बाद आपने आराम से बैरल वगैरह जो भी सफाई करनी होती है वो साफ़ करके आसानी से इस तरह से ये डाल दिया। उसके बाद जो है ना डबल स्प्रिंग डाल दिया। उसके बाद आपने अपनी पिस्टल को असेंबल कर दिया वापस से। तो दोस्तों ये कुछ तरीका था, बहुत ही आसान है। अगर समझ ना आए बार-बार वीडियो को देख के आप लोग इस चीज़ को सीख लें, क्योंकि ग्लॉक के यूज़र्स के लिए ग्लॉक को मुकम्मल जो है डिसअसेंबल करना और क्लीन करके वापस से असेंबल करना आना चाहिए। तो दोस्तों इसमें कोई चीज़ की कोई भी जो है ना एक्सेसरीज़ की ज़रूरत नहीं थी। सिर्फ़ जो है ये एक पेचकश होना चाहिए आपके पास। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इंतहाई सिंपल तरीके से आप लोगों को समझाया है। अगर वीडियो की समझ आ गई हो और ज़रा सी भी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।